ये स्टेटर नहीं है, ये लोहा नहीं है, ये सोना है, सोना दोस्तों। आप कहोगे फिरोज भाई ये सोना कैसे, मैं आपको बताऊं। ये स्टेटर अगर आप एक रिवाइंडिंग करोगे अपनी दुकान पर तो सिर्फ और सिर्फ 80 से 90 रुपये का खर्चा आएगा। 80 रुपये लगा के आप इसे अपनी दुकान पे होलसेल में भी बेचते हो ना, तो 120 से 30 रुपये बेच के डबल का प्रॉफिट कमा सकते हो इस आइटम पे। और आपको सिर्फ रिवाइंडिंग करनी है इसकी। एक स्टेटर आप आधे से पौन घंटे में इजीली रिवाइंडिंग कर सकते हो। और ये वाला देखिए, ये वाला स्टेटर तो आप कई गुना कमाओगे। इसे रिवाइंडिंग करोगे 35 से 40 रुपये का खर्चा आएगा और आप होलसेल में 100 रुपये का बेच कर डबल कमाओगे, डबल दोस्तों। इसी तरीके की नॉलेजेबल वीडियोज़ के लिए हमें अभी फॉलो करें।